الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. جیسے کہ پہلے اعلان کیا جا چکا ہے اور آج اخبارات میں بھی شائع ہو چکا ہے، آج ہمارے درمیان آپ کے جانے پہچانے مقرر جنہوں نے ہمیں کئی مرتبہ مخاطب کیا ہے، میری مراد جناب اسماعیل صاحب سابق جج سے ہے. باوجود اس کے ہم ان کے مشکور ہیں کہ باوجود اس کے کہ ان کی طبیعت ناساز ہے، وہ برابر اپنے وعدے پہ قائم رہے اور آج ذرا ہم محفل کا آغاز کچھ جلدی سے کر رہے ہیں، ورنہ چائے نوشی کے بات کرتے تھے. بے ادبی ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے کہ چائے نوشی اور دوران خطاب ہو رہی ہے. تو جناب اسماعیل صاحب سے آپ اس طرح سے بھی واقف ہیں کہ وہ یہاں کئی مرتبہ مخاطب کر چکے ہیں اور یہ محفل جامع مسجد عالیہ گن فاؤنڈری کے کانفرنس ہال میں آج بتاریخ 2 اکتوبر منعقد ہو رہی ہے، 5:30 بعد اثر کے منعقد ہو رہی ہے. حضرات، میں نے آپ سے اس سے پہلے بھی خواہش کی تھی، جو پھر دہرانا چاہتا ہوں، کہ آج پہلے ہمارے پاس یہ ہوتا تھا کہ مہینے 2 مہینے 3 مہینے میں ایک آدھ وقت کوئی قتل کی واردات رپورٹ ہوتی تھی، میرے بچپن کی بات ہے، تو سارے شہر میں دھوم مچ جاتی تھی کہ آج فلاں جگہ قتل ہوا. اس میں 1-2-3 مقامات مشہور تھے، جس میں ایک مقام دھول پیٹ کا بھی تھا، لیکن آج یہ حالت ہے کہ روزانہ ایک اخبار میں قتل کا یا 2 قتل کے واقعات درج ہوتے ہیں اور اس میں زیادہ تر یا قاتل یا مقتول کہیے یا دونوں ایک ہی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، اور وہ آپ کو معلوم ہے کون سا فرقہ. یہ بس بدقسمتی کی بات ہے کہ جس قدر برائی اسلام میں کی گئی ہے قتل کے بارے میں، شاید کسی اور مذہب میں نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس ایک مرض کی طرح پھیل گیا ہے. روزانہ صبح اخبار میں اٹھا کے دیکھ لیجیے آپ، کبھی 1 کبھی 2، یا تو قتل یا خودکشی. آج کے اخبار میں بھی دیکھیے خودکشی کے. تو اس طریقے سے میرا خیال ہے کہ آپ کچھ نوجوانوں کی طرف بھی توجہ کریں اور کوشش کریں اس بات کی. آپ یہ آج کل اگر تبلیغ کے صحیح اگر کچھ فوائد ہو سکتے ہیں تو یہ ہو سکتے ہیں کہ آپ شریک کروائیے ان. میں نے اس سے پہلے بھی کہا ہے کہ شرکت سے یہاں پہ ایک تو ایک ہے دینی معلومات، دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ ہماری تہذیب، ہمارے اٹھنے بیٹھنے کے طریقے، ہمارے میل ملاپ، ہمارے آپسی روابط، یہ سیکھتے ہیں بچے، اور وہی بچوں کی کمی ہے جن بچوں کے لیے کہ آئندہ کام آنے والے. بہرحال آپ خود سوچیے کہ کچھ عرصے بعد جبکہ زمانے کے لحاظ سے رفتار سے رحلتیں ہو جائیں گی، تو اس وقت جو ہے یہاں کون رہے گا، جبکہ سب 25-30 سال کی عمر سے زائد ہیں اب. بہرحال میری کو زیادہ وقت نہیں لیتا آپ کا، آج کے مقرر صاحب کے ہم سب مشکور ہیں کہ باوجود ان کی صحت کی خرابی کے انہوں نے اپنے وعدہ قائم رکھا، وعدے پہ وعدہ پورا کیا، ورنہ وہ یہ بھی کر سکتے تھے کہ ان کی طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے نہیں آتے.
मैं उनको दावत खिताब देता हूँ, तशरीफ लाएं। जनाब गुलाम इज़दानी साहब सीनियर एडवोकेट रूहे रहा इस महफिल के, जनाब इफ्तिखार साहब, जनाब खलील साहब, जनाब खाजी ज़ैनुल आबिदीन साहब, जनाब सिराज साहब और जनाब सुल्तान साहब और तमाम सामईन, ये बड़े ताजुब की बात है कि 11वीं का महीना आ रहा है और रबी अव्वल का महीना आ रहा है, और हम रबी अव्वल में क्या करते हैं, सरकार की सीरत बयान करते हैं और जगह जगह महफिलें मुनक्कद करते हैं और उसके बाद हम भूल जाते हैं। हमारी ज़िंदगी का मकसद ये नहीं है कि सिर्फ रबी अव्वल के महीने में सरकार को याद करें, हमारी ज़िंदगी का मकसद ये है कि हम सरकार के उसवे हसना पर अमल करें और कुरान पर और सुन्नत पर अमल करें। हम कोशिश करेंगे, अफसोस की बात यह है कि मैं भी इतने तकरीर करता हूं लेकिन आज तक पक्का मुसलमान नहीं हो सका, कि तमाम सुन्नतों पे अमल करो। खुदा से दुआ फरमाइए कि अल्लाह ताला हम सबको इस बात की तौफीक दे कि हम फ़राइज़ और सुन्नतों पर अमल करें। और उसी वक्त जो है हमारा ये कहना और सुनना फ़ायदा मंद होगा। देखिए, मैं भूल गया था, 31 अगस्त 2019 को भी मैंने सीरत पर तकरीर की थी, कल YouTube पर मैं सुन रहा था वो, और आज सोच रहा था कि अगर ना आ सकूं तो मैं कह दूं कि YouTube पर है 31 अगस्त को। तो देखिए सर, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलम तरह कैफा वाला रब का बेसाबिल फील पढ़ते हैं ना वो सूरत, उसके वक्त सरकार तवल्लुद हुए। लेकिन देखिए आज हम छोटी छोटी परेशानी, मुझे भी कुछ परेशानी हुई, कुछ 5-6 महीने से सेहत ख़राब है तो हम बड़े बेचैन हो जाते हैं, लेकिन आप देखिए कि सरकार के साथ कितनी बेचैनियाँ हुई। रहमतुल्लिल आलमीन हैं, तमाम आलम के लिए रहमत हैं, सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, रहमतुल्लिल आलमीन हैं, तमाम आलम के लिए रहमत हैं। लेकिन उनकी तकलीफ़ों का आप अंदाज़ा कीजिए कि आप कि वालदा बीबी आमिना हामिला हैं कि आपके वालिद अब्दुल्ला का इंतकाल हो जाता है, और जब आप 6 साल के होते हैं तो आपकी वालदा का इंतकाल हो जाता है, और जब आप 9 साल के होते हैं तो आपके दादा का इंतकाल हो जाता है, उसके बाद हजरत अली के वालिद अबू तालिब ने उनकी परवरिश की और आखिर वक्त तक साथ दिया। अब ये एक कॉन्ट्रोवर्शियल मामला है कि वो ईमान लाए या नहीं लाए, बास कहते हैं कि वो ईमान ला लिए, बास कहते हैं कि नहीं लाए, लेकिन खैर, लेकिन जहाँ तक उनकी मदद करने का सवाल है, सरकार की कदम कदम पर साथ दिए। हद ये है कि 3 साल जब बाइकॉट कर दिया गया था तो उस वक्त भी आप उनके साथ थे, और जब काबे से वो जो लिख के रखे थे माहदा, वो जब वो गिर गया, यानी उसको चुंटियाँ वगैरह खा लिए क्या, दीमक खा गई, तो उसके बाद फिर लोगों ने इजाज़त दी। आप सोचिए कि वहाँ अरब में अक्सर लोग बुत परस्त थे। ताजुब होगा आपको कि काबा जो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम से पहले बनवाया, फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बनवाया, वो अल्लाह की इबादत के लिए था, और आपको सुनकर ताजुब और अफसोस होगा कि उसमें 360 बुत रखे हुए थे, एक दो बुत नहीं, 360 बुत रखे हुए थे, और आप ज़िंदगी भर कभी कोई गलत काम नहीं किए, ज़िंदगी भर कभी आपने पूजा की ना, किसी बुत को माने ना, बुत के नाम पर कोई कुर्बानी दी गई तो उसको खाए, तमाम ज़िंदगी आपने पाक और साफ तरीके से गुजारी, इतने पाक थे कि लोग उनको अमीन कहते थे, अमीन अमानतदार को कहते हैं, आपको अमीन कहते थे, और इतनी दुश्मनी के बाद जब आप ईमान लाए और ईमान के बारे में आपने लोगों से तबलीग शुरू की
तो इतनी सताए गए आप, आपको जगह जगह तकलीफ दी गई, 13 साल तक आपने उन लोगों का जुल्म सहा, लेकिन इसके बावजूद आपको ताजुब होगा कि वो अमानत सरकार के पास ही रखाते थे। और आप सोचिए कि एक इंसान जब अपनी ज़िंदगी बचाकर, यानी मोटे अल्फाज में नौजुबिल्ला सरकार के ताल्लुक से ऐसा नहीं कह सकते, बहरहाल ज़िंदगी बचाकर जा रहे थे सरकार मदीने शरीफ, तो आप सोचिए कौन ऐसा आदमी होगा कि आप फर्ज कीजिए आप लोग मुझे सताते रहे 13 साल तक और आपकी चीज़ें मेरे पास अमानत है, तो कौन ऐसा शख्स होगा जो ये कहेगा कि मैं उनकी अमानतें लौटा कर जाऊँगा। बिस्तर पर आपने हज़रत अली को कहा कि तुम आज बिस्तर पर मेरे सो जाओ और सुबह उठकर लोगों की अमानतें वापस कर कर मदीना आना, तो आपको ताजुब होगा कि हज़रत अली किस कदर जुर्रत और हिम्मत वाले थे कि वो उस बिस्तर पर सो गए। और जब राज और जब सरकार वहाँ से निकल गए और गार हिरा में जब जाने लगे, तो गार सौर में जब जाने लगे, तो वो उन लोगों को जो कुफार हर कबीले के काफिर खड़े हुए थे ताकि किसी एक कबीले की बदनामी ना हो और कुरैश से लड़ाई ना हो, लिहाजा हर कबीले वाले वहाँ खड़े हुए थे ताकि जब भी आपको शहीद कर दिया जाए तो वो पूरे कबीले वालों से कुरैश वाले लड़ ना सकेंगे। तो इस तरीके से देखिए आप हज़रत अली की ज़रूरत देखिए, आप सोते हैं और सुबह उठकर अमानतें वापस, जब ये लोग कत्ल करने आते तो देखते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यदिना मोहम्मद व अला सय्यदिना मोहम्मद व बारिक वसल्लम, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर नहीं हैं बल्कि हज़रत अली हैं, तो उन्होंने कहा कि हज़रत अली को शहीद करने से, कत्ल करने से क्या फ़ायदा होगा, असल काम तो ये था हमारा कि हम हुजूर को कत्ल करते, तो आपने उनको छोड़ दिया, आपने उनकी अमानतें लौटा दी और मदीना चले गए। आपको ताजुब होगा कि हज़रत अली से जब पूछा गया कि भाई आपको ज़िंदगी में सबसे अच्छी नींद कब आई, तो आपने कहा उसी रात आई जिस रात मैं सरकार के बिस्तर पर सो रहा था। लोगों ने कहा क्या आपको कत्ल होने का शक व शुबा नहीं था, उन्होंने कहा नहीं, मुझे सरकार की बात पर एतबार था क्योंकि सरकार ने कहा था कि सुबह उठकर लोगों की अमानतें वापस कर मदीना आओ, तो मुझे यकीन था कि मैं लोगों की अमानतें वापस करूंगा और मदीना आऊंगा। तो सरकार को 13 साल इतना ज़्यादा सताया गया। एक बार आप नमाज़ पढ़ रहे थे, आप देखिए ईमान लाने वालों में कौन है, पहले ईमान देखिए सबसे ज़्यादा बेहतर आपको कौन जान सकते हैं, सबसे बेहतर ज़्यादा आपको जो जानेंगे वो आपके बीवी हैं, क्योंकि आप तमाम लोगों से हर चीज़ छुपा सकते हैं लेकिन अपनी बीवी से कोई चीज़ नहीं छुपा सकते, और आपके करीबी दोस्त से कोई चीज़ आप नहीं छुपा सकते, अपने ग़ुलाम से आप कोई चीज़ नहीं छुपा सकते, और छोटा बच्चा जो आपके घर में हो उससे आप कोई चीज़ नहीं छुपा सकते। तो बीवी खतीजा को जब सरकार पर पहली वही नाजिल हुई और आप गारे सूस गारे हुरा गारे हिरा से जब आप जब जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी के 4 या 5 आयतें आप पर नाजिल हुई, तो उसके बाद आपको परेशानी हुई और सर्दी भी महसूस हो रही थी आपको, आप तशरीफ़ लाए, लाकर बीबी खतीजा से कहा क्या ये मुझको उड़ा दो उड़ा दो, तो आपको कम्बल उड़ा दी गई। फिर आपने ये किस्सा बीबी खतीजा से बयान किया तो बीबी खतीजा ने कहा कि अल्लाह आपको कभी ज़ाया ना करेगा, आप यतीमों की मदद करते हैं, गरीबों की मदद करते हैं, कर्ज़दारों की कर्ज अदा करते हैं, औरतों गरीबों ग़ुलामों की जो है आप सरपरस्ती फरमाते हैं, आप इतने नेक हैं कि अल्लाह आपको कभी ज़ाया ना करेगा। और फिर उनके एक रिश्ते के भाई वरखा बिन नौफल थे जो उनके एक रिश्तेदार थे और क्रिश्चियन थे, उनके पास सरकार को बीबी खतीजा ने लेकर गया और उनसे कहा कि ये किस्सा हुआ, तो आप चूँकि वो थे पादरी थे और क्रिश्चियन थे और इंजील से वाकिफ़ थे, तो उन्होंने कहा कि ये फरिश्ता जो है जिब्रील अलैहिस्सलाम से
जो हज़रत मूसा हज़रत ईसा तमाम पैगंबरों के पास आते थे ये वही जिब्रील हैं। अफसोस मैं उस वक्त नहीं होऊंगा जबकि हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग मक्के से निकाल देंगे, तो सरकार ने कहा क्या एक अल्लाह है बोलने पर लोग मुझको मक्के से निकाल देंगे। तो वरखा बिन नौफल ने कहा अम्बिया के साथ हमेशा ऐसा ही होता आया है लिहाजा आपके साथ भी यही होगा। तो उसके बाद वरखा नौफल बिन नौफल मर गए। अब फिर आपको 3 साल वही नहीं आई, आप बहुत परेशान हो गए, आप डिप्रेशन में चले गए। अभी जो मौलवी साहब ने जो किताब जो सूरा पढ़ा है वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा, ये जो है इसरार अहमद साहब कहते हैं और उसकी तफसीर में सुना क्योंकि मैं भी डिप्रेशन में जा रहा था, वो डिप्रेशन में जो जा रहा है वो तफसीर पढ़िए उद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा में ये मालूम होता है कि अल्लाह ताला कहता है क्या हमने आपको यतीम नहीं पाया, फिर आपको सरफराज नहीं किया, फिर आप माल नहीं था फिर आपको माल दिया, फिर तमाम जो है आप नेक सीधे रास्ते से वाकिफ नहीं थे आपको सीधा रास्ता बताया है, तमाम चीज़ें बताते हैं जिससे मालूम होता है कि इंसान को डिप्रेशन नहीं होना चाहिए। सरकार भी इंसान थे, सरकार को भी डिप्रेशन हुआ, इस वजह से कि अक्सर लोग ये कहते हैं कि फिर 2-3 साल तक वही नहीं आई, फिर आपको वही आना शुरू हो गई। और जैसे वो दुआ में अल्लाह ताला ने कहा फिर आपने समझा कि शायद कूफे के लोग अल्लाह ताला को मानेंगे, आप कूफा तशरीफ ले गए और कूफा तशरीफ ले जाने के बाद आपकी हालत ये हुई, ताइफ ताइफ ले जाने के बाद आपकी हालत ये हुई कि लोग जो है आपको ये कहने लगे, गुंडों बच्चों को लगा दिए, गुंडों को पीछे लगा दिए बच्चों को, बच्चे पत्थर मार रहे थे, इस कदर पत्थर मारे गए आपको कि आपके नालायन मुबारक तक जो है खून से भर गए। लेकिन ज़रा उनकी इंसानियत देखिए, आप हाँ आपको हाँ और हमको गौर कीजिए, हम तो खैर उनकी जूतियों के बराबर भी नहीं हो सकते, लेकिन सोचिए पहाड़ों का फरिश्ता आता है आकर कहता है कि आप अगर इजाज़त दें तो मैं इन दोनों पहाड़ों को मिला दूं ताकि ये तमाम लोग जो है इस दुनिया से चले जाएँ। तो आपने कहा नहीं नहीं ऐसा मत कीजिए, ये नादान लोग हैं, हो सकता है कि इनकी औलाद ईमान लाए। देखा आपने कि किस कदर मोतबर अंदाज था। फिर जब आप ताइफ से गए तो और लोगों ने मक्के वालों ने और आपको सताना शुरू किया, तो सरकार हुजूर को हुजूर एक दिन जब मक्के में आराम फरमा रहे थे, मुझे नाम भूल रहा हूँ मैं, उनकी खाला से या बहन से किसी के घर में आराम फरमा रहे थे, तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम बुर्राख को लिए हुए आए और आने के बाद आपने सरकार का सीने मुबारक चाक किया और सीने मुबारक को फिर जमजम के पानी से धोया। तो देखिए जमजम का पानी कितना मुक़दस है कि सीने मुबारक को भी उससे धोया गया, फिर उसको सी दिया गया और सरकार आपको हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को आपको लेकर बुराख पर बैतुल मुक़दस तशरीफ़ ले गए। और आपको ये सुनकर हैरत होगी कि बैतुल मुक़दस में सरकार ने बुर्राख को पत्थर से बांध दिया। अब लोग पूछेंगे कि बुर्राख तो अल्लाह के पास से आया था और जिब्रील अलैहिस्सलाम भी साथ थे, वो तो कहीं जाता नहीं था, लेकिन पत्थर से क्यों बांधे? उसकी वजह ये है कि सरकार ये बताना चाहते थे, एक मशहूर मुहावरा भी है जो अंग्रेज़ों में भी ये मशहूर है कि टाई द कैमल एंड ट्रस्ट इन गॉड, ये सरकार की हदीस है, क्योंकि एक बद्दू यानी मक्के से बाहर वाला आदमी गांव वाला आदमी आया, आकर उसने सरकार से पूछा कि क्या मैं ऊँट को बांधूं और अल्लाह और या खुला छोड़ दूं? तो आपने कहा ऊँट को बांधो और अल्लाह पर भरोसा करो। तो सरकार ने बुर्राख को भी वहां बांधा, तमाम अंबिया की आपने इमामत की और नमाज पढ़ाई और उसके बाद आप अर्श से आसमानों पर तशरीफ ले गए, वहाँ भी कई अम्बियाओं से मुलाकात हुई, मूसा अलैहिस्सलाम से, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से, तमाम लोगों से हुई। फिर जब अल्लाह के करीब गए तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि इससे आगे मैं नहीं जा सकता, इस वजह से कि अगर मैं इससे आगे जाऊँगा तो मेरे पर जल जाएंगे। अब यहाँ आप अल्लाह से आप हम कलामी कर सकते हैं। फिर अल्लाह ताला ने
50 नमाजें फ़र्ज की, फिर अब आप मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए, फिर सरकार वापस गए, फिर आए, फिर आए, होते होते 5 नमाजें फ़र्ज की गई। और सर अल्लाह ने, चूँकि अल्लाह ताला किसी चीज़ को कम नहीं करता है, तो अल्लाह ताला ने कहा पढ़ो 5 नमाजें, लेकिन तुमको दिया जाएगा सवाब 50 नमाजों का। आप सोचिए कि रोज़ा, हज, हर चीज़ आपकी ज़मीन पे फ़र्ज की गई, लेकिन नमाज एक ऐसी चीज़ है, बेशक उससे पहले भी 1-2 नमाज पढ़ते थे, लेकिन जो 5 तरीक़े से फ़र्ज की गई नमाज, वो अर्श मौला पर फ़र्ज की गई। उसके बाद जब आप तशरीफ़ लाते हैं, लाने के बाद जब आप ये कहते हैं कि मैं ऐसा गया था, तो तमाम लोग हंसने लगते हैं और कहते हैं कि अब शायद हज़रत अबू बकर इनके ख़िलाफ़ हो जाएंगे। मैं उस बात को मुकम्मल नहीं किया, सरकार पर ईमान लाने में बीबी खतीजा पहले थे, उसके बाद हारिस जो सरकार के ग़ुलाम थे, जो मुंह बोले बेटे थे, और बाद में बीबी ज़ैनब से शादी हुई थी, और बाद में तलाक हुई थी, और फिर सरकार ने बीबी ज़ैनब से शादी की, तो वो ईमान लाए। और हज़रत अली छोटे से बच्चे थे, वो भी ईमान लाए। और आपके जो जिगरी दोस्त थे, हज़रत अबू बकर ने एक लम्हा भी तहम्मुल नहीं किया और ईमान लाए। ये ख़ुद ईमान की बहुत बड़ी निशानी है। और एक बहुत बड़ी निशानी मैं आपको बताऊं कि जब अबू लहब और अबू जहल हद से ज़्यादा सरकार के साथ बदतमीजियाँ, गुस्ताखियाँ करते थे, तो सरकार ने तब्बत यदा अबी लहबियों व तब मागनान हमारू वकमा कसब, वो किताब, वो सूरा नाजिल किया। अगर नऊज़ुबिल्लाह, नऊज़ुबिल्लाह, मैं ये नहीं बोल रहा खुदा ना खास्ता, नऊज़ुबिल्लाह, अगर कुरान अल्लाह का कलाम नहीं होता, तो यकीन मानिए अबू लहब चुप नकली तौर पर ईमान ला लेता, ताकि साबित कर दे कि ये सूरा गलत है। लेकिन चूंकि अल्लाह जानता है, अल्लाह तो हर चीज़ को जानता है, अल्लाह जानता था कि ये कभी ईमान लाने वालों में से नहीं है, तो वो तबत यदा नाजिल हुई। और उसके बाद जब आप कुछ 4 बच्चियाँ हुए, 2 बच्चे हुए, यहाँ ये बता रहा था कि हम कहते हैं कि हम कुछ जरी सी बात पर कहते हैं कि तकलीफ़ हो गई। देखिए, सरकार के 2 बच्चे थे, अबुल कासिम, इस वजह से कहते हैं कि आपके एक बच्चे का नाम कासिम भी था, 2 बच्चों का भी इंतकाल हुआ बीबी खतीजा से। और 4 बच्चियाँ हुए, बीबी खतीजा का इंतकाल हुआ, उसके बाद जो है अबू तालिब का इंतकाल हुआ, तो उसको सरकार ने कहा कि ये गम का साल है, यानी दोनों का इंतकाल हो गया। और बीबी खतीजा ने आपसे निकाह कैसे किया, बीबी खतीजा से निकाह करने के लिए तमाम रोसा, बड़े बड़े शुरफा तैयार थे, लेकिन चूँकि सरकार एक बार कारोबार करने के लिए शाम को उनके ग़ुलाम के साथ गए थे, उनके ग़ुलाम ने आकर आपकी तफसील बताई कि आप कैसे नेक थे और आपको बहुत ज़्यादा मुनाफा हुआ था बीबी खतीजा को, तो बीबी खतीजा ने खुद से पयाम भेजा। आज आप तस्वीर कर सकते हैं, खुद से पयाम औरत भेज देखा, आपने खुद से पयाम भेजा। और सरकार 25 साल के थे, बीबी खतीजा 40 साल के थे, इंतकाल हो गया। आपसे 4 बच्चियां हुए, जहाँ तक मैं समझता हूँ रुखिया, कुलसुम, ज़ैनब और बीबी फातिमा, तीनों बच्चियों का इंतकाल सरकार की ज़िंदगी में हो गया। एक को तो आते वक्त किसी ने बरछा मारा, मदीना पहुँचे और इंतकाल हो गया। उसके बाद उस्मान से एक लड़की का निकाह किया, इंतकाल हो गया, तो फिर दूसरी लड़की का इंतकाल किया गया, शादी की। इसीलिए आपको जुन्नूरैन कहते हैं, दो चांद वाला, दो नूर वाला, जुन्नूरैन, और उनका भी इंतकाल हो गया। तो तीनों का इंतकाल सरकार की जिंदगी में हो गया। सोचिए, 3 जवान बेटियां और 2 पैदा हुए सो बच्चे छोटे, 1 3 साल का था, इंतकाल होना कितना बड़ी आजमाइश है सरकार से। और उसके बाद भी जो है, जब आप विशाल के करीब थे और जब आप बिस्तर पर लेटे हुए थे, तो हो ये रहा था कि बीबी फातिमा रो रही थी, तो सरकार ने
कहा कि अब मेरे इसको इसके बाद अब मेरे को तकलीफ़ नहीं होगी। फिर आपने कहा उनको बुलाया करीब और कान में कहा कि अब मेरे विशाल का वक्त खराब करीब आ गया है, अब मेरा विशाल हो जाएगा। उसके बाद फिर आपने फिर बीबी फातिमा को बुलाया और कान में कहा कि अब मेरे विशाल के बाद सबसे पहले मिलने वाली मुझसे मेरे ख़ानदान में तुम होंगी। तो बीबी फातिमा का भी इंतकाल 6 महीने के बाद हो गया। तो सोचिए हम लोग जरी जरी, अब मुझे कुछ बीमारी हुई, बेशक बड़ी बीमारी है, तकलीफ थी, लेकिन ये है कि हम बड़े परेशान हो जाते हैं और ये समझते हैं कि इससे ज़्यादा तकलीफ़ किसी को ना पहुंची होगी। मगर आप सोचिए कि आखा हैं, ताइफ में मार खाते हैं, ताइफ में आपको मारा जाता है। फिर आपको देखिए दो चीज़ें और मैं आपको और चंद चीज़ें आपको बताऊं, अभी काफ़ी टाइम है तो क्या आपको चंद चीज़ें और बताऊं। वो चीज़ें ये हैं कि देखिए बहुत से लोग ये गलती करते हैं कि सरकार को इल्म गैब था, ऐसा नहीं था, लेकिन अल्लाह ने कुरान में फरमा दिया कि मैं जिसको चाहता हूँ इल्म गैब देता हूँ। और सरकार को जितना इल्म गैब जितना ज़्यादा दिया गया किसी को नहीं दिया गया। इसका छोटा सा किस्सा ये सुनिए कि आप और हज़रत अबू बकर मदीने को जा रहे हैं, तो वहाँ मक्के में ऐलान होता है कि जो सरकार को ज़िंदा या नौज़ुबिल्लाह शहीद कर कर लाएगा उसको 100 ऊँट दिए जाएंगे। तो एक साहब जिनका नाम बोल रहा हूँ, शायद बाद में हमारे काजी साहब बता सके, या आप, वो एक साहब जो बाद में साहबी हुए सरकार के पीछे गए सरकार को मारने के लिए 100 ऊँट लेने के लिए, तो उनका घोड़ा धस गया। आपने सरकार से माफ़ी मांगी, फिर घोड़ा निकल गया, फिर दोबारा कोशिश करे मारने की, फिर घोड़ा धस गया। फिर ऐसा 3 वक्त किए, 3 वक्त के बाद उन्होंने कहा कि सरकार में सच्चे तरीके से आपसे माफ़ी मांगता हूँ, मुझे एक माफ़ीनामा लिख दीजिए। फिर उसके बाद सरकार ये कहते हैं कि आप तुम्हारे हाथ में कसरा के कंगन देख रहा हूँ। सोचिए एक आदमी बज़ाहर बता रहा हूँ, नौज़ुबिल्लाह सरकार के ताल्लुक़ से हम नहीं कह सकते, एक आदमी बज़ाहर अपनी जान बचाकर भाग रहा है और उसको अपनी जान का ठिकाना नहीं है, लेकिन वैसे वक्त पर सरकार को ऐसा इल्म गैब दिया गया कि सरकार ने बताया कि मैं तुम्हारे हाथ में कसरा यानी ईरान वाले के, ईरान के बादशाह के कंगन देख रहा हूँ। तो ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह जी ये बाद में मुसलमान हुए, सहाबी हुए, और हज़रत अली हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में जब कसरा फ़ायदा हुआ फतह हुआ और ये कंगन आए, तो आपने जो है इनके हाथों में वो दो कंगन चंद थोड़ी देर के लिए, क्योंकि सोना पहनना जायज़ नहीं था मुसलमानों के लिए, लेकिन सरकार की बात को मुकम्मल कर रहा था, उनके हाथ में चंद थोड़ी देर के लिए कंगन पहना है। फिर उसके बाद आपने वो कंगन उनको वापस दे दिए कि तुम इसको ले लो, बैतुल जैसा देते ना आपके, क्या कहते हैं उसको, जो जंग में मिलता ना पैसा, क्या बोलते हो उसको, हाँ हाँ, माल गनीमत के तौर पे उनको, वो आपने माल गनीमत के तौर पर वो कंगन उनको दे दिए। तो आपने देखा कि जब अल्लाह ताला बताना चाहता है और जब अल्लाह ताला नहीं बताना चाहता, तो देखिए दो इसकी मिसालें हैं। वो मिसाल ये है कि बीबी आयशा के बारे में 30 दिन तक वही नाजिल नहीं हुई। अगर सरकार को इल्म गायब होता तो सरकार फिक्रमंद ही नहीं होती। और सूरे कहाफ के बारे में जब यहूदियों ने कहा तो सरकार ने इंशाअल्लाह कहना भूल गया था कि हम लोग इंशाअल्लाह बोलते नहीं, बल्कि अक्सर ऐसे वक्त बोलते हैं जब काम नहीं कर रहा है, नौज़ुबिल्लाह। इंशाअल्लाह बोलना चाहिए, तो सरकार गलती से इंशाअल्लाह बोलना भूल गए। तो जब सरकार इंशाअल्लाह कहना भूल गए तो काफ़ी दिन तक सूरे कहाफ नाजिल नहीं हुआ। तो आपने देखा कि सरकार को भी काफ़ी गैब इल्म अल्लाह ताला अता करता था, अर्श में भी ले गया, अर्श में भी फिराया, सब कुछ करा, लेकिन हर इल्म गैब जैसा अल्लाह ताला को है वैसा नहीं होता। आज भी हम फर्ज कीजिए यहाँ से दुरूद पढ़ें, आप सब दुरूद पढ़िए एक साथ मेरे साथ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आली सय्यिदिना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम। तो ऐसा नहीं है कि ये दुरूद नहीं पहुँचता सरकार तक, सरकार तक पहुँचता, लेकिन ये तसव्वुर करना कि सरकार यहाँ मौजूद हैं और सरकार सुन रहे हैं, ये गलत है। सरकार के पास, सरकार आज भी
मज़ार मुबारक में बाहयात हैं और सरकार के पास जो है रूह आती है और फरिश्ते ले जाकर हमारा सलाम और हमारा दरूद सरकार को पहुंचाते हैं। और दरूद की अहमियत इतनी है कि देखिए, रोज़ा आप रखते हैं, नमाज आप पढ़ते हैं, हज आप करते हैं, हर चीज़ आप करते हैं, लेकिन क्या अल्लाह ताला आपके साथ शरीक होता है? नऊज़ु बिल्लाह, ऐसा नहीं। लेकिन कौन सी चीज़ अल्लाह भी करता है, फरिश्ते भी करते हैं? बोलिए सर। दरूद शरीफ अल्लाह भी पढ़ते हैं, फरिश्ते भी पढ़ते हैं, हम भी पढ़ते हैं। तो दरूद शरीफ का पढ़ना जो है एक अपना मामूल बना लीजिए। अब देखिए, हम आज हलाल और हराम में हम फ़र्क नहीं करते, सूद के बारे में हम फ़र्क नहीं करते। सूद आता है, खा जाते हैं, बराबर हिसाब कर कर उसको बग़ैर सवाब की नीयत के नहीं देते। लेकिन देखिए, काबे के काफिर हैं और वो काबे को तोड़ते हैं, काबे को बनाने के लिए जब बनाने लगते हैं तो उनके पास इतने हलाल पैसे नहीं रहते जिससे कि पूरा काबा तामील हो। तो वो हरम जो देखते हैं, आप लोग जो भी हज को गए हैं, उमरे को गए हैं, वो हरम भी पहले काबे में था, हरम भी पहले काबे में था, लेकिन चूंकि इनके पास पैसे नहीं थे तो इन्होंने हराम माल से वो हरम को पूरा नहीं किया, खुला छोड़ दिया। सरकार आलम दो आलम चाहते थे कि उस हरम को भी काबे में शामिल करें, लेकिन फिर उन्होंने कहा कि अभी अभी ये मक्के वाले मुसलमान हुए हैं तो इनको कुछ जहन में कुछ और आएगा, लिहाजा वो नहीं किए उन्होंने। तो देखिए, उसके बाद एक बार सरकार जब नमाज पढ़ रहे थे वहाँ काबे के पास, तो आप पर अबू जहल ने ऊँटनी का वो जो क्या कहते हैं अंतरियां जो है लाद दिया पीठ पर। किसी ने जाकर बीबी फातिमा से कहा तो बीबी फातिमा आई और किसी से कहकर वो ऊँट का निकलवा दिया। तो आप देखिए, आप सरकार ने कितनी तकलीफें उठाई, लेकिन इसके बावजूद जो है एक बार क्या होता है कि जब ये काबा तोड़ के बना दिए लोगों ने, तो हजर अस्वद लगाने का था मौका था। तमाम कबाइल वाले लड़ रहे थे एक दूसरे से कि मैं लगाऊंगा, मैं लगाऊंगा, मैं लगाऊंगा। फिर बाद में उन लोगों ने तय किया कि आज जो भी पहले काबे में दाखिल होगा उसके हाथ उस पर इंसाफ छोड़ दिया जाएगा। तो आपने देखा कि सरकार पहले तशरीफ़ लाए, अल्लाह ताला चाहता था कि सरकार के हाथ से लगाया जाए, तो सरकार तशरीफ़ लाए, आपने एक चादर बिछा दी और कहा और हजरत अस्वद उस चादर पर रख दिया और सबको कहा कि ये चादर को हर तरफ से पकड़ लो। सबने चादर को पकड़ लिया और हजरत अस्वद को अपनी जगह पर ले गए और आपने हजरत अस्वद को अपनी जगह पर लगा दिया। तो आप अमीन भी कहलाए और आप पर लोगों को इतना भरोसा था, आप इतने नेक थे कि आपने कभी कोई बुराई नहीं की। एक बार रात में आपका एक सी आया, दो बार आपका इरादा हुआ कि रात में ये लोग कहानियाँ और शायरियाँ करते थे, तो एक बार या दो बार आप तशरीफ़ ले गए, तो अल्लाह ताला को ये भी गवारा नहीं था, तो अल्लाह ताला ने आप पर नींद तारी कर दी और आप नहीं सुन सके। फिर देखिए, जब आप मक्के में तशरीफ़ लाए, मदीने को तशरीफ़ लाए, तो मदीने में जब जहाँ ऊँटनी बैठी वहाँ आप बैठ गए। उसके बाद मस्जिद नबवी बना दी गई और उसके बाद अब मक्के वालों को ज़्यादा ये होने लगा कि शायद ये आगे बढ़ जाएं, और उनका चूँकि मक्के के जो काफिले तिजारत को जाते थे वो मदीने के रास्ते से ही जाते थे, तो उन लोगों को हैबत शुरू हो गई कि शायद अब हमको मालूम होगा। तो जंगे ओहद हुआ, जंगे ओहद में आप जानते हैं कि 313 सहाबी थे और 313 सहाबी को अल्लाह ताला ने जन्नत की बशारत दे दी। जंगे बदर में जो है जन्नत की बशारत दे दी गई। और चुनाचे देखेंगे आप कि बीबी आयशा में तोहमत लगाने वालों में एक साहबी, मैं नाम भूल रहा हूँ, साहबी गलती से नौज़ुबिल्लाह आमदन ने गलती से आपने भी ये बात कह दी, तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने कहा
कि अब मैं आइंदा से इनको जो माली मदद माहाना करते थे वो मैं नहीं करूँगा। उस पर एक आयत नाजिल हो गई कि क्या तुम नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हारी गलतियों को माफ़ कर दे। देखो अल्लाह ताला भी इतनी बड़ी गलती को माफ़ करता है और हज़रत अबू बकर से उनको माल दिलाने लगता है। तो आप देखिए वहाँ जंगें हुई, काफ़ी जंगें हुई, और उसके बाद हुआ ये कि जंगे ओहद और फिर जंगे बदर, फिर उसमें नुकसान हुआ, 70 साहबा शहीद हुए। फिर उसके बाद सरकार जब जाने लगे उमरे के लिए साहबा के साथ, तो सुलह हुदैबिया, हुदैबिया इस वजह से कहते हैं, हुदैबिया एक मुकाम है, वहाँ पर रोका गया सरकार को और वो काफिरों ने नहीं जाने दिया और कहा कि नहीं आपको उमरे को इस साल नहीं जाने देंगे, आइंदा साल जाने देंगे। और उन्होंने क्या किया, सरकार से माहदा किया। माहदे में हज़रत अली ने जब लिखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उन्होंने कहा कि अगर हम रसूल मानते तो झगड़ा ही नहीं था। तो सरकार ने कहा कि इसको मेट दो, लेकिन आपने डबेटी सब टाइम है भी काफ़ी टाइम। सरकार ने कहा, हज़रत अली ने कहा कि मेरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका नाम नहीं मेट सकता, तो आपने इशारा दिया हालांकि आप पढ़े लिखे नहीं थे और उसको आपने मिटा दिया। और उसके बाद सुलह हदिया में ये तस्विया हुआ कि अगर मदीने से कोई मक्का चले जाए तो उसको वापसी नहीं मिलेगी, लेकिन अगर मक्के से मदीना चले जाए तो उसको वापस करना पड़ेगा, लेकिन मदीने से मक्का अगर कोई चले जाए तो उसको वापस करने की ज़रूरत नहीं। और ऐसी तमाम कंडीशनें ऐसी मालूम हो रही थी कि ये सरकार के ख़िलाफ़ है। और उस वक्त हज़रत उमर ने कहा, जिसका ज़िंदगी भर उनको अफसोस रहा, हज़रत उमर ने सरकार से ज़रा तेज़ लहजे में कहा कि क्या हम सच्चे मुसलमान नहीं हैं, क्या आप अल्लाह के रसूल नहीं हैं, तो फिर क्यों हम इनसे माहदा करें। तो अल्लाह ने कहा नहीं, अल्लाह का हुक्म है, और माहदा किया गया और 10 साल के लिए माहदा किया गया। ये और बात है कि उस पर उन्होंने 10 साल अमल नहीं किया। तो इस माहदे पर जब वो हुआ तो उसके बाद आप हमेशा हर जगह जब जाते, सरकार जंग में भी जाते, गजवा जिस जंग में सरकार शरीक होते हैं उसको गजवा कहते हैं, गजवे में भी जब सरकार जाते हैं तो हमेशा अपने साथ अपनी एक अहलिया को रखते। तो मुझे याद नहीं आ रहा कौन सी अहलिया उस वक्त साथ थी। तो आप परेशान थे कि सहाबा ना बकरा काट रहे हैं ना अहराम उतार रहे हैं, तो आप अपनी बीवी के पास जाते हैं, तो अम्मा, हमारी अम्मा जान कहती हैं कि आप कौन थे, उम्मे सलमा, तो आप कहते हैं कि उम्मे सलमा कहते हैं कि हुजूर आप पहले जाइए बकरे को ज़िबा कीजिए और अहराम को उतार दीजिए, तो तमाम साहबा उस पर अमल करेंगे। इस तरीके से आपने जब वहाँ गया और अहराम बकरा ज़िबा किया, अहराम उतार दिया, तो वो तमाम साहबा ने भी ज़बह कर दिया और अहराम उतार दिया। और आइंदा साल फिर उम्रे को जाने की उनको इजाज़त दी, लेकिन सिर्फ 3 दिन के लिए, और आप सिर्फ 3 दिन के लिए ही रहे। अब आप देखिए वो लोग जो है उसको माहदे को तोड़ दिए, तो अब सरकार ने कहा कि मक्के पर मैं हमला करूँगा। तो उस वक्त एक हुआ ये कि जब मक्के पर आपने हमले का इरादा किया, जो 10,000 सहाबी आपके साथ थे, ये 8 हिजरी का, अगर मैं गलती नहीं करता हूँ तो 8 हिजरी का या 9 हिजरी, 8 हिजरी का वाक़या है कि जब आपने मक्के पर हमला किया। और मक्के पर जब हमला किया तो आपको हैरत होगी कि बमुश्किल 10 या 12 आदमी मारे गए। आपने ऐलान कर दिया कि चूँकि अबू सुफियान हज़रत अमीर माविया के वालिद थे, जो लीडर थे, तो आपने कहा जो अबू सुफियान के घर में पना लेगा, जो काबे में पना लेगा, जो अपने घर में पना लेगा, उसको माफ़ कर दिया। असल में हुआ ये था कि अबू सुफियान को
हज़रत उमर ख़त्ल करना चाह रहे थे, लेकिन शायद हज़रत अली या हज़रत अबू बकर किसी ने बचा लिया और अबू सुफियान ने वो मक्के में दाखिल होने से पहले कलमा पढ़कर ईमान ला लिया। फिर उनकी बीवी हिंदा ने भी ईमान ला लिया। तो आप देखिए, जब मक्का फतह होता है, हज़रत बिलाल को काबे पर चढ़ाया जाता है और काबे पर चढ़ाकर अदा दी जाती है, तो बास काफिर ये कहते हैं कि अच्छा हुआ हमारे वालिदैन वालिद मर गए, वरना वो आज ये दिन नहीं देख सकते थे कि एक हफ्शी गुलाम को काबे पर चढ़ाया गया और उसको अदा देने के लिए कहा गया। तो आपने देखा कि सरकार ने कैसा किया। और जब सरकार से लोगों ने ये पूछा कि ये बताइए कि लोगों से पूछा कि तुम मुझसे क्या तवक्को रखते हैं, तो उन लोगों ने कहा कि आप एक शरीफ बाप की औलाद हैं, आप शरीफ हैं, हम आपसे नेकी की तवक्को रखते हैं। तो आप सोचिए, जिन लोगों ने 13 साल आपको सताया, जिन लोगों ने आपके ही नहीं तमाम सहाबियों के घर दौलत हर चीज़ को छीन लिया, उनको सरकार ये कहते हैं कि मैं आज यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जैसा अपने भाइयों को कहा था, मैं कहता हूँ कि आज तुम से कोई नहीं होगा। फिर काबे की कुंजी जिनके पास थी, वो जब सरकार का मक्के में थे और जब एक बार काबे की कुंजी मंगी थी तो उन्होंने इनकार कर दिया था, तो सरकार ने उनको बुलाया, उनसे कुंजी ले ली, तो अब वो हैबत खा गए कि कुंजी शायद अब मुझे नहीं मिलेगी। लेकिन सरकार ने बुलाया और बुलाकर कुंजी देकर कहा कि ये आखिरी वक्त तक तुम्हारे पास रहेगी। तो आज 1440 साल हो गए, हुकूमतें बदल गई, लेकिन चाबी उसी ख़ानदान में है। वो ख़ानदान में लावलत कोई भी नहीं हुए, सब उसी ख़ानदान में चले आ रहे हैं हुजूर की चाबी देने के बाद। उसके बाद जो है, जब एक जंग हुई जो आखिरी जंग थी, खंदक की जंग, खंदक की जंग, वो खंदक को भी जो बताए थे वो सलमान फारसी साहब बताए थे, जो बरसों इस्लाम के पीछे फिरते रहे और क्रिश्चियन हुए, ये हुए वो हुए, बाद में आकर ईमान लाया, उन्होंने भाई ये तरीक़ा खंदक खुदवाने का बताया और उसके बाद फिर मुसलमानों की जीत हुई। तो आप देखिए, और सरकार की चंद चीज़ें मैं आपको और बता दूं कि सरकार को आप कैसे, एक सेकंड, सरकार को आप किस हैसियत से देखेंगे। देखिए, एक हिंदू कहता है, इसका नाम है प्रोफेसर रामकृष्णा राव, वो कहता है कि सरकार जो है एक जंगजू आदमी थे, वॉरियर। फिर कहता है कि सरकार जो है एक कारोबारी आदमी थे, यानी बिजनेस भी किए आपने। फिर सरकार फिर सरकार एक स्टेट्समैन थे, यानी सियासतदान थे। फिर वो कहता है कि सरकार जो है ऑरेटर थे, यानी बड़ी बड़ी तकरीरें करते थे। फिर वो कहता है कि सरकार तमाम वो उसको अच्छी अच्छी चीज़ें लोगों को सिखाते थे, उसको कहते हैं रिफॉर्मर। फिर वो ऑर्फनों को देखते थे, यानी यतीमों को देखते थे, गरीबों को प्रोटेक्ट करते थे, औरतों को देखते थे। फिर वो जज थे, फिर वो प्रॉफिट थे। तो ये एक हिंदू आदमी कह रहा है। तो आप उनको किसी हालत से देखिए, एक बाप की हालत से देखिए, एक शौहर की हालत से देखिए, एक कारोबारी की हालत से देखिए, एक फौजी की हालत से देखिए, आप उन पे वो इतनी इंतहा को पहुँचे हुए हैं कि हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। और आखिरी बात मैं ये कहूँ कि जब आपने मक्का फतह कर लिया, तो 10 ही, अगर मैं गलती नहीं खा तो 10 हिजरी या 9 हिजरी या 10 हिजरी, हज हजरतुल विदा, हजरतुल विदा आपने किया, तो हजरतुल विदा में आपने एक तकरीर, 9 तारीख को आपने एक तकरीर की, तकरीर में कहा कि देखो तुम लोग जानते हो कि आज कौन सा दिन है, तो लोगों ने कहा अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं। तो आपने कहा कि आज 9 तारीख दिलहज है और ये कौन सी जगह है, तो कहा अरफात का मैदान है। फिर उन्होंने कहा कि
हम लोग किस लिए जमा हुए हैं, तो कहा कि हमने हज के लिए जमा हुए हैं। तो आपने कहा कि जिस तरीके से आज का दिन तुम्हारे पास मोतबर है, आज ये जगह जिस तरह तुम्हारे पास मोतबर है, हर मुसलमान तुम्हारे पास भी इतना ही मोतबर होना चाहिए। और एक बात आपको बता दूं, बहुत से लोगों को नहीं मालूम था, मेरे एक हाईकोर्ट जज साहब से बहस हुई तो मैंने कहा, वो गैर मुस्लिम थे, मैंने कहा कि देखिए हमारी इस्लाम में तो कुरान ये कहता है कि अगर तुमने किसी एक आदमी की जान बिला वजह ली तो ऐसे है गोया तुमने सारी दुनिया के लोगों को कत्ल कर दिया, और अगर तुमने एक आदमी की जान बचा दी तो ऐसे है जैसे पूरे दुनिया के लोगों की जान बचा दी। तो मैंने कहा कि हमारे पास जो जंग का मामला है, जो गज़वों का मामला है, ये उस वक्त है कि जब दूसरे लोग आपको ये तकलीफ़ देते हैं, सताते हैं, आपसे लड़ते हैं, तो आपको भी लड़ने का जायज़ है। फिर आपने कहा कि देखो सूद हराम है, और मैं अब्बास इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, यानी ये अब्बास हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत बड़े दौलतमंद आदमी थे, और ये जो लोगों का ख्याल है कि सिर्फ भूखे लोग लेते थे, लिहाजा आज कारोबार में सूद पे पैसे दे सकते हैं, ये गलत है, भूखे लोग नहीं लेते थे। इब्ने अब्बास ने भी हज़ारों लाखों दिरहम दिए थे, तो उनके असल सरमाए को ज़ाया नहीं किया गया। ये कहा कि अब सूद पूरा माफ़ कर दिया जाता है, पूरे सूद को माफ़ कर दिया गया। फिर वहाँ अरब में एक कायदा ये था कि अगर मेरा बच्चा किसी को मारता है तो फिर वो मेरे बच्चे में या मेरे को माँ, ये 100-100 साल 200-200 साल ये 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 बीमारी करनूल और कड़प्पा में भी थी, में करनूल में भी जैसे था कि 100-100 साल तक जो है वहाँ इंतकाम चलते रहता था। करनूल में तो ये कायदा था करनूल और कड़प्पा में कि अगर किसी की बीवी को, किसी के शौहर को मार दिया गया तो ना वो अपना बट्टू हटाती थी, ना वो अपनी चुड़ियाँ हटाती थी। जब उसका बच्चा बड़ा हो जाता और वो कत्ल करके आता तो जब वो बट्टू भी हटाती और चुड़ियाँ भी उठाती। तो ये इसी किस्म से अरब में भी था, तो आपने भी अपने एक कबीले का जो है जो बिलावजह कत्ल किए गया था उसको माफ़ किया, आपने सूद को माफ़ किया, आपने कहा किसी काले को गोरे पर फजीलत नहीं, किसी गोरे को किसी काले पर फजीलत नहीं, किसी अजमी को अरबी पर फजीलत नहीं, और किसी अरबी को अजमी पर फजीलत नहीं, यानी जो नॉन अरब है उन पे फजीलत नहीं। तुम किसी मुसलमान का माल नाहक मत खाओ जब तक कि वो तुमको ना दे, और हर मुसलमान एक दूसरे का भाई है, और मुसलमान की इज्जत ऐसी ही है जैसे कि काबे की इज्जत की जाती है, वैसे ही मुसलमान की इज्जत करो, मुसलमानों के साथ रहो। और उसके बाद जब सरकार दो आलम ने कह दिया कि शायद मैं इसके बाद तुम लोगों से मुलाकात ना हो, यानी सरकार को इल्म गैब दे दिया गया था कि शायद इसके बाद आप ना मक्का आएंगे, ना हज कर सकेंगे, ना उमरा कर सकेंगे, और आपका इंतकाल हो जाएगा, तो आपने कह दिया कि शायद इसके बाद मैं ना मिल सकूं। तुम्हारे पास कुरान और सुन्नत दो चीज़ छोड़ के जा रहा हूं, और दोनों को तुम घट पकड़े रहो। और फिर आपने अल्लाह से पुकार कर लोगों से कहा, क्या मैंने तुमको अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया? सबने कहा बेशक, 3 वक्त कहा। फिर आपने अल्लाह को गवाह बनाकर कहा, ऐ अल्लाह तूने जो मुझे पैगाम पहुंचाने को कहा था मैंने वो पूरा पैगाम पहुंचा दिया। फिर इन लोगों से कहता लोगों से तमाम लोगों से कहा कि तुम लोगों का काम है कि मेरे विसाल के बाद तमाम लोगों को ये पैगाम पहुंचाओ। अफसोस की बात है कि हम में से शायद ही कोई हो जो अपने किसी करीबी हिंदू दोस्त को या क्रिश्चियन दोस्त को ये पैगाम पहुंचाया हो, हालांकि ये पैगाम पहुंचाना हमारा काम है, एहतियातन वो माने या ना माने, लेकिन चंद लोगों को तो कम से कम पैगाम पहुँचाना चाहिए। फिर जब सरकार का विसाल हुआ तो सरकार जो है काफ़ी तकलीफ़ में रहे, और आपने उस वक़्त पेशवाम हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुकर्रर किया। बीबी आयशा ने कहा कि हज़रत अबू बकर काफ़ी नर्वस आदमी हैं, वो नहीं कर सकेंगे, लेकिन आपने नहीं माना। और सरकार की ज़िंदगी में हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 17 नमाज़ें पढ़ाई,
फिर आपका जब विशाल हुआ, हज़रत अबू बकर बाहर थे, हज़रत उमर को यकीन नहीं आया, वो तलवार लेके घूम रहे थे कि जिसने कहा कि सरकार का विशाल हो गया है मैं उसकी गर्दन उड़ा दूंगा, सरकार तो सिर्फ अल्लाह से मिलने गए हैं जैसा मूसा अलैहिस्सलाम गए थे। इतने में अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आए और उन्होंने वो आयत पढ़ी कि मोहम्मद तो सिर्फ एक रसूल हैं जैसा इससे पहले के रसूल थे, और ये भी एक दिन इनको भी मौत आने वाली है या ये कत्ल किए या शहीद किए जाने वाले हैं। तो जब ये आयत पड़ी तो फिर हज़रत उमर जो है ठंडे हो गए, और उसके बाद फिर सरकार को पूछा गया कि कहाँ दफनाएंगे, तो कहा कि सरकार को उसी मुकाम पर दफनाया जाता है जिस मुकाम पर इंतकाल होता है। तो सरकार को उनके बीबी आयशा के हुजरे में दफन किया गया। फिर उसके एक बाजू हज़रत अबू बकर दफन हुए, फिर हज़रत जो जगह हज़रत आयशा की थी, हज़रत उमर इंतकाल के पहले जब मांगे तो बीबी आयशा ने हज़रत उमर को वो जगह दे दी। तो आज ये तीन जगह हैं। जब भी आप रसूलुल्लाह के पास जाएँ तो अस्सलामुअलैकुम या रसूलुल्लाह दरूद शरीफ पढ़ें, फिर अस्सलामुअलैकुम या हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अस्सलामुअलैकुम या हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु करें। दुआ है कि अल्लाह हमारी इन बातों को सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह हमको सुन्नतों में रखने की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह हमारे साथ जो है फ़र्ज़ों को सुन्नतों की अदा करने की तौफीक अता फ़रमाए। देखिए अल्लाह का कितना बड़ा एहसान है कि आज मेरी सेहत इतनी ख़राब है कि हर 15 मिनट से मुझे तकलीफ़ होती है, लेकिन आज मैं 1 घंटा बोलते रहा। लेकिन अल्लाह चूँकि सरकार के बारे में बोल रहा था, अल्लाह रहीम है करीम है, उसने मुझे मौका इनायत फरमाया। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने इतनी संजीदगी से सुना। ला आखिरी बार जल्द दरूद पढ़ दीजिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व आलि वसल्लम। क्योंकि 2 दिन से मुझे इत्तला मिल रही थी कि उनकी तबीयत ख़राब है, और चुनाचे वो आते ही ये कहने लगे कि भाई मुझे खुद यकीन नहीं था कि मैं जाऊँ या नहीं जाऊँ, और अल्लाह ताला ने उनसे आज ऐसे खिताब का की तौफीक दी जो हमारे लिए एक यादगार लेक्चर रहेगा। कि उन्होंने हवाला दिया एक बात का कि मुदब्बिर और सियासतदान, मुदब्बिर कहते हैं स्टेट्समैन को और सियासतदान कहते हैं पॉलिटिशियन को। तो मुदब्बिर और सियासतदान में फ़र्क ये होता है कि सियासतदान मौजूदा हालात के बारे में बोलता है, जानता है, और मुदब्बिर जो होता है वो आने वाले हालात के बारे में जानता है और उसके बारे में बोलता है। ये लेक्चर 930वां लेक्चर है। आपको मालूम है कि हर 10 साल में 450 लेक्चर होते हैं। वो किस तरीके से हर साल, यानी वजह है कि 45 हफ्ते लेक्चर होते हैं हमारे, रमज़ान में नहीं होते और बाद वक्त कोई वजूहत से, तो 45 लेक्चर के माने 10 साल में 450, और अब 900 के माने 20 साल से ज़ायद 930। लिहाजा आप खुद अंदाज़ा लगाइए कि इब्तदा में जो शुरू हुए थे उन मुखरीन में आज शायद सब अल्लाह को प्यारे हो गए और बाज़ ही जो है गुजर रहे हैं इस वक्त। ये तो आपको महसूस हुआ होगा कि इससे कबल जो किताब इनके हुए हैं आज के मुखरीन साहब के, उसके मुकाबले में मैं तो ये समझ रहा था कि खराब ये सेहत के था कि लिहाज से वो कहेंगे कि मैं आज जल्दी ख़त्म कर रहा हूँ, लेकिन उन्हीं के ख्वाहिश पर हम चाय नोशी के पहले से ही शुरू कर दिए थे, और उन्होंने पूरा इंसाफ किया। अपने अंदाज़ा लगाइए कि उनके मालूम कालूम ये है कि ये इनके जज बनने का हक माना गया। जज से मतलब जज तो है लेकिन हाईकोर्ट जज, और वो इस वजह से मैं पूरे आला से वाकिफ़ हूँ कि इनका ही खुद का कहना है, ये जब वकालत में आए तो सत्तार साहब स्टेशन जज का इजलास था और मेरी बहस हो रही थी, तो सवाल यह था कि कमिश्नर अपॉइंट किया जाए। तो उन्होंने कहा सत्तार साहब जो सेशन जज थे कि इसदाई साहब आप तजवीज़ कीजिए कौन से एडवोकेट को कमिश्नर बनाएंगे। कमिश्नर के मायने बयान लेते हैं, जाके विजिट करते हैं सेट। तो मैंने पलट के देखा, आप क्या दिलाए मुझे,
कि इस्माइल साहब तशरीफ फरमाए जूनियर, तो मैंने सर साहब से ख्वाहिश की कि साहब एक जूनियर बैठे हैं इस्माइल साहब, उनको जो है परिश्र बनाया जाए। तो बहरहाल ये तारीखी बातें भी याद रहती हैं कि अल्लाह ताला ने उनको ऐसी तरक्की दी कि अगर वो शायद इंसाब से काम लिया जाता तो आपके सामने हाईकोर्ट जज के सहसे से पेश होते थे। फिर मैं एक बात आपसे कहूँगा कि आप नौजवानों की तरफ तवज्जो फरमाएं। मैंने इससे पहले भी कहा है, अगर आप ये सोचिए कि आप एक नौजवान को साथ लाते हैं, अगर एक नौजवान को साथ लाते हैं तो कितने नौजवान आएंगे। आज हमारे पास शायद 30-32 लोग हैं, 30-32 में 15 लोग भी साथ लाए तो नौजवान, और वो नौजवानों के लिए समझे जब तक आप कोशिश नहीं करेंगे। और आज के हमारे मुखर्जी साहब की सेहत के लिए दुआ फरमाइए, उन्होंने दुआ फरमाई है और इंसाफ किया है उनवान के साथ का, आप जो है उनके लिए भी दुआ गो रहे हैं नमाज पढ़ने के बाद दुआ होगी। महफिल बर्खास्त की जाए।